कमलेश जी आपके लिए बहुत प्यारा शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा ना। खास आपके लिए बना है शायरी को जी। हर शख्स को दीवाना बना देता है इश्क, कि हर शख्स को दीवाना बना देता है इश्क, जन्नत की सैर करा देता है इश्क, करा देता है इश्क। दिल के मरीज हो कर लो मोहब्बत, कमलेश जी, कि दिल के मरीज हो कर लो मोहब्बत, हर दिल को धड़कना सिखा देता है इश्क, हर दिल को धड़कना सिखा देता है इश्क। आई लव यू।